लस्सी तो आपने बहुत पी होगी, पर आज हम जो बनाने वाले हैं वो बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही रिफ्रेशिंग है। रोज लस्सी आप एक बार इसे ट्राई जरूर कीजिएगा, क्योंकि इसे बनाना बहुत ही इजी है। इसको बनाने के लिए हम ले लेंगे एक ब्लेंडर, जिसमें मैं डाल रही हूँ दही। तो यहाँ पर मैंने घर पे जमाई हुई दही ली है, जो कि है 2 कप। फिर इसमें मैं डाल रही हूँ 3 टेबल स्पून चीनी और 4 टेबल स्पून रोज वाटर या तो रूह अफ़ज़ा। थोड़ा सा नमक डाल के इसे ब्लेंड कर देंगे और यहाँ पर हमारी रोज लस्सी भी रेडी है। लास्ट में इसे रोज पेटल से गार्निश करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।